इट इज़ फुल टॉर्चर, और उस अवस्था में उसको रहना पड़ेगा 200-300 साल, ठीक है, या जब तक है, तो ताकि वो नहीं रहे वहाँ से और आगे जा पाए। इसीलिए हम लोग जो पितरों का रिचुअल इत्यादि जिसको नारायण बलि वगैरह ये सब भी किया जाता है, बहुत सारा रिचुअल होता है, श्राद्ध में पूजा करते जी हैं, जी जी, ये सब इसी के लिए दिया जाता है कि उनको जो है, क्योंकि एक समय पे तो ह्यूमन थे, क्यों गति मिल जाए, मोक्ष नहीं मिलेगा, वो आगे जा पाए, ठीक है। ये हो गया एक तरह का। तो कभी होता है इनमें से किसी एक, जब ह्यूमन फॉर्म में थे, किसी एक वस्तु के ऊपर अगर अटैचमेंट हो गया हो, मेरा घड़ी मैं पहन के रहता हूँ हर रोज़, बहुत अच्छा लगता है, मरने के समय पे वो घड़ी का ही याद है, तो मरने के बाद वो घड़ी के पीछे घूम रहा है,